Thank you for that lovely introduction, and let us all start. I request each one of you to keep your cameras on if possible. That allows me to have a feedback as to we are on the same page. You know, so I request each one of you, if possible, to please keep your cameras on. With that, let us start with a small prayer. All of us, back straight, eyes closed. Let us gently observe the whole body in this position. Make sure that the whole body feels completely relaxed. There is no undue strain or stress in any part of your body. Right from the toes to the waist region, to the hands, the neck, the head, and the whole body feels completely relaxed. Observe your breath. Make sure that the breath is completely relaxed, smooth and soft flowing. If you have just joined, if you've just come from somewhere, observe the pattern of breathing and allow it to calm and relax. As your breath becomes slow and steady, you realize that there is a complete steadiness at the level of mind as well. So with this state of body, with this state of mind, with this kind of breathing, let us all chant the prayer together. Om Sahana Vavatu Sahanau Bhunaktu Sahaviryam Karvavahai Tejasvina Avadhitamastu ma vidvishavahai. Om Shanti Shanti Shanti. Hari Om. Shri Gurubhyo Namaha. Hari Om. Gently try and feel the vibrations of the prayer. Rub your palms, place them on the eyes, gently open your eyes, and let us all start with the session. So, yes, I know, I realize that we are at the end of this seminar, and that is why I think the introduction to the Shat Darshan, I mean, introduction to the Indian philosophy would have been done. Introduction काफी सारा हो गया होगा, लेकिन एक perspective लाने के लिए मैं थोड़ा सा इसमें start कर रही हूँ कि Indian philosophy जो हमारी है वो चार भागों में divided है. जो बोलते हैं कि वैदिक पीरियड एक तो है, जहाँ पे ये चार वेदों का चार वेद रचे गए थे, जो कि है ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद. उसके बाद आता है एपिक पीरियड. आई होप आई एम ऑडिबल इनफ. या यस मैडम, यू आर ऑडिबल, बट काइंडली गो स्लो बिकॉज दे नोट डाउन द पॉइंट्स एज वेल. सो okay, I thought this would be repetition, that is why I was going a little fast. No madam, actually on each session they have to write one report or abstract, so sare log na kuch key points note down karte hai, to thoda slow jaiyega. ओके ठीक है. तो हमारी जो इंडियन फिलोसफी है वो बेसिकली चार भागों में डिवाइडेड है. तो ये चार भाग जो बोले जाते हैं वो है वैदिक पीरियड. This Vedic period is the time when the four Vedas were, they say that these four Vedas came into existence. And that is the four Vedas are the Rig Ved, the Yajur Ved, the Sam Ved and the Atharva Ved. Then comes second jo period aata hai, wo hai epic period. Jahan pe hum log ye Puran vagera jo hai. और जो मेजर दो स्क्रिप्चर्स हमारे बोले जाते हैं, जो कि है रामायण और महाभारत, उनकी रचना ये एपिक पीरियड बोली जाती है. उसके बाद आता है सूत्र पीरियड. तो ये जो सूत्र पीरियड है, यहाँ पे जो वेद का जो पूरा जो जिस्ट है वो लेके हर एक ने अपनी अपनी फिलॉसफी दी है, और यही
दुनिया की अगर देखा जाए तो इसी दुनिया की हम बात कर रहे हैं, इसी वर्ल्ड की हम बात कर रहे हैं। हम लोग ने देखा कि ये सांख्य सूत्र आते हैं, योग सूत्र आते हैं, न्याय वैशेषिक के सूत्र आते हैं और पूर्व मीमांसा और उत्तर मीमांसा के सूत्र आते हैं। तो ये वेदों से जो जो ऋषि मुनियों ने वेदों को हम देखा था, वट एवर दे हैड सीन इन द स्टेट ऑफ मेडिटेशन, द जिस्ट ऑफ दैट according to their understanding, they have brought it in this time and they have given us the sutras. Yeah, so and today's topic is going to be the last one, that is the Uttar Mimamsa part of the Vedas. Yeah, sutra period. अभी ये जो छह दर्शन है उनको आस्तिक दर्शन बोला जाता है और उसके बाद उसी समय लगभग उसी समय में नास्तिक दर्शन भी आए हैं और जो है जैनिज्म, बुद्धिज्म और चार्वाक। तो हम लोग उत्तर मीमांसा आस्तिक दर्शन का जो उत्तर मीमांसा भाग है उसके बारे में बात करने वाले हैं आज के सेशन में। और उसके बाद आता है चौथा पीरियड जो कि है कंटेम्पररी पीरियड। ये कंटेम्पररी पीरियड यानी कि आज से 50 साल या 80 साल पहले का पीरियड, 50 साल ज्यादा से ज्यादा उसका पीरियड, जहां पे स्वामी विवेकानंद है, श्री अरबिंदो है, जय कृष्णमूर्ति है, इन लोगों ने अपनी फिलोसफी दी है, तो वो कंटेम्पररी पीरियड बोला जाता है। अब जैसे हमने बोला कि ये जो वैदिक पीरियड है, अब उसमें जो चार वेदस आए हैं वो चार वेद के भी विभाजन हुए हैं और वो विभाजन है संहिताज, फिर ब्राह्मणास, फिर आरण्यक और उपनिषद। तो जो संहिता, ब्राह्मण और आरण्यक जो है वेद, मतलब हर एक वेद का अपना अपना ये चार विभाजन होते हैं। संहिताज यानी कि श्लोक वगैरह जो लिखा गया है, ब्राह्मणाज यानी कि जो अपने हवन वगैरह में वो जो श्लोक चांटिंग वगैरह होता है वो, और आरण्यक थोड़ा जो है वो आपको हायर स्टेट ऑफ बीइंग में लेके जाएगा, जो कि आपको जो लास्ट जो पुरुषार्थ है यानी कि मोक्ष के लिए प्रिपेयर करेगा, और जो फाइनल है जो उपनिषद है, जो वो जिस्ट ऑफ द वेदास बोला जाता है, वो उपनिषद एक पीरियड जो है, उपनिषद जो है वो पूरा ही मोक्ष पे मतलब बेस्ड है। तो जो ये अद्वैत वेदांत की जो हम जब बात करेंगे तो हम उपनिषद की बातें करेंगे, जो संहिताज, ब्राह्मणास और जो आरण्यकास जो है, जो वेद के अर्लियर तीन भाग हैं, वो हमें सोसाइटी के साथ और अपने आप के साथ अच्छे से रहने को सिखाते हैं। जैसे कि आप देखें, अगर किसी को मतलब बच्चे नहीं हो रहे हैं तो उसके लिए हवन वगैरह जो भी करना, तो वो ये सब संहिता, ब्राह्मणा और आरण्यकज में से आ जाएगा। किसी को कुछ तबियत का प्रॉब्लम है या किसी को कुछ धन का प्रॉब्लम है, तो वो सारा कुछ जो इंफॉर्मेशन है वो वेद के ऊपर के तीन हिस्सों में दिया गया है। जबकि उपनिषद, द उपनिषद आर बेस्ड ऑन बेसिकली यू नो कि जब धर्म, ये जो चार पुरुषार्थ जो बोले गए हैं, धर्म, अर्थ और काम, वो सारा कुछ जो है वो संहिताज, ब्राह्मणा आएगा। धर्म में कुछ अगर आपको जानकारी चाहिए यानी कि हवन वगैरह कुछ करना है, या फिर अर्थ, अर्थ की अर्जित करने के लिए अगर आपको कुछ जानकारी चाहिए, या फिर वो काम यानी कि द प्लेजर सीकिंग, द आर्ट फॉर्म, नॉट जस्ट द फिजिकल काम जो कि बहुत निचले दर्जे की, जब हम उस तरीके से बात सोचते हैं तो बहुत निचले दर्जे का हो जाता है, लेकिन जो 64 आर्ट फॉर्म्स जो दिए गए हैं यानी कि पेंटिंग, स्कल्पटिंग, वो सारा कुछ ये तीन वेद के तीन हिस्सों में आता है। लेकिन कई लोग जब ये सारा कुछ अच्छी तरह से भोग चुके तो बाद में उनको लगा कि जिंदगी का महत्व, मतलब गोल क्या है, धर्म, अर्थ और काम तो हो गया, लेकिन उससे आगे जाके क्या। तब कुछ लोगों ने विचारधारा डेवलप की और वो जो पार्ट है वो उपनिषद में आया है। तो मोक्ष का जो फाइनल गोल जो पुरुषार्थ का हमारा है वो हमें उपनिषदों से मिलता है। अब जब हम बात करें तो ये पूर्व मीमांसा और उत्तर मीमांसा दो भाग होते हैं वेदों में। तो ये जो पूर्व मीमांसा है वो है
कि ये अपना संहितास, ब्राह्मणास और आरण्य का है वो पूर्व मीमांसा का हिस्सा बनता है, जो कि जैमिनी ने उसके ऊपर सूत्र दिए हैं, और जो उपनिषद पे बेस्ड जो थियोरी दी गई है वो उत्तर मीमांसा बोली जाती है, वो बादरायण व्यास ने हमें दी है। अभी तक ठीक जा रहे हैं या कुछ कंफ्यूजन है? इफ यू शो मी थम्स अप देन आई विल बी क्लियर। ठीक है, ओके। अब जब हम दर्शन शास्त्र, ये जो छह दर्शन की हम बात करते हैं, तो दो चीजें जो है वो बहुत सभी दर्शनों में ये दो चीजें महत्व की है, और ये दो चीजें होनी ही चाहिए। वो है कि एपिस्टेमोलॉजी, ये सृष्टि को जानने की, कैसे हम ये सृष्टि को जाने, एक तो वो, और दूसरा है मेटाफिजिक्स, ये सृष्टि है वो बनी कैसे है। तो योग की अपनी एक परिभाषा है ये सृष्टि को, मतलब ये सृष्टि कैसे बनी है, जबकि वेदांत की, न्याय की अपनी एक परिभाषा है ये सृष्टि कैसे बनी है, सांख्य की अपनी परिभाषा है, और जो सांख्य की परिभाषा है वही वो योग ने अपनाई है। तो वैसे ही ये पूर्व मीमांसा की एक अपनी परिभाषा है कि ये सृष्टि कैसे बनी है, और वेदांत की एक अपनी परिभाषा है कि ये सृष्टि कैसे बनी है। हम इसी सृष्टि में जी रहे हैं, ऐसी नहीं है कि अलग अलग छह सृष्टियां हैं, सृष्टि तो यही है, लेकिन उसको देखने का जो नजरिया है वो ये शास्त्रों ने हमें अलग अलग देखने का नजरिया दिया है। अब थोड़ा सा इसको और विस्तार में देखें, इफ वी गो अ लिटिल मोर डीप इनटू इट एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड, इट इज द सेम यूनिवर्स दैट वी आर टॉकिंग अबाउट, बट द योगा सेज दैट देयर आर टू प्रिंसिपल्स आउट ऑफ व्हिच दिस यूनिवर्स इज मेड अप ऑफ, एंड दैट इज द प्रकृति एंड पुरुष। नाउ कंपेयर टू दैट, न्याय वुड से दैट देर आर सर्टन तत्वस आउट ऑफ विच दिस यूनिवर्स इज मेड एंड गॉड इज द मेकर ऑफ द यूनिवर्स। हालांकि जब गॉड, ईश्वर की बात करें, तो योग में ईश्वर का बहुत अलग हिस्सा है। ईश्वर ये सृष्टि के रचयिता नहीं है, लेकिन कुछ कुछ चीजें ईश्वर की ऐसी है जो कि हमें बताती है कि हमें उस वहां तक पहुंचना है। और जब हम वेदांत की बात करें, तो वेदांत फिलोसफी में स्पेसिफिकली आदि शंकराचार्य की फिलोसफी की जब बात करें, तो वो बोलते हैं कि सृष्टि जो है वो एक ही तत्व से बनी है, और इसीलिए जब हम उसके साथ साथ रामानुजाचार्य है, वल्लभाचार्य है, इन लोगों ने सृष्टि की, वो भी वेदांत शास्त्र में आते हैं, लेकिन उन लोगों ने सृष्टि की फिर अलग परिभाषा बताई है कि सृष्टि कैसे बनी है। तो जब हम वेदांत शास्त्र की बात करते हैं, तो वेदांत शास्त्र का पहला ही सूत्र बताता है कि अथातो ब्रह्म जिज्ञासा, जो सृष्टि बनी है वो एक ही तत्व से बनी है, और वो है ब्रह्मन। या तो आदि शंकराचार्य बताते हैं कि अथातो ब्रह्म जिज्ञासा, यानी कि ये ब्रह्म क्या है जिससे कि ये पूरी सृष्टि बनी है। जब हम देखें तो ये पूरी सृष्टि हमें एक नहीं दिखाई देती, जैसे हम खुद में ही देखें तो परिवार में भी हमें इतने सारे लोग दिखाई देते हैं, इतने पेड़ पौधे, रिवर्स, ऑल ऑफ दैट वी आर सीइंग, सो दैट मल्टीप्लिसिटी, एक्चुअली बहुत सारी चीजें हैं। तो कैसे हम कह सकते हैं कि सृष्टि एक ही तत्व से बनी है, जबकि जड़ और चेतन दोनों हमें दिखाई देते हैं, और जड़ और चेतन दोनों मल्टीप्लिसिटी में दिखाई देते हैं। अगर चेतन तत्व की भी बात करें तो पेड़ है, अपना कीड़े मकोड़े है, जो एनिमल्स वगैरह है, जो ह्यूमन तत्व में है, और विभाजन चेतन तत्व में भी है, और उतने ही विभाजन जड़ तत्व में भी है। तो ये कैसे हम कहें कि ये सृष्टि एक ही तत्व से बनी है? तो इसके लिए जो ग्रंथ लिए गए हैं, वो ग्रंथ है प्रस्थान त्रयी, उनको बोला जाता है, और वो ग्रंथों से उपनिषद, भगवत गीता, ये जो प्रस्थान त्रयी है वो है उपनिषद, भगवत गीता और ब्रह्म सूत्र। ये तीन ग्रंथों को साथ में मिला के प्रस्थान त्रयी बोला जाता है, और सभी ने, आदि शंकराचार्य ने, वल्लभाचार्य ने, रामानुजाचार्य ने, निम्बार्कराचार्य ने, ये सभी ने ये प्रस्थान त्रयी को पढ़ के अपनी अपनी परिभाषा दी है सृष्टि को। तो आदि शंकराचार्य ने उसे अद्वैत वेदांत की परिभाषा दी है, जो कि वो बताते हैं कि सृष्टि एक ही तत्व से बनी है, जबकि रामानुजाचार्य है वो विशिष्ट अद्वैत बताते हैं, और माध्वाचार्य है वो द्वैत बताते हैं।
जब हम बोलते हैं कि एक ही ये तीन ग्रंथ को प्रस्थान त्रही को पढ़ के कैसे हम बोल सकते हैं कि ये मतलब इतने सारे आचार्यों ने अलग अलग समझ दी है हमें सृष्टि की, तो वो है कि सृष्टि का या तो तटस्थ लक्षण देखा है, या तो निर्गुण निराकार ब्रह्म को देखा है, या तो सगुण साकार ब्रह्म को देखा है। अब थोड़े से ये शब्द हैवी लग रहे हैं, लेकिन जैसे जैसे हम समझेंगे के आगे जाएंगे तो ये तत्व ये सारे शब्द खुलते जाएंगे। हाँ, तो आदि शंकराचार्य की फिलॉसफी लेते हैं, जहां आदि शंकराचार्य ने सृष्टि को एक ही तत्व से बना हुआ बताया है। अब पहले एक ही तत्व से बना हुआ समझने के लिए थोड़े एग्जांपल्स ले लेते हैं, फिर उसके टेक्निकल डिटेल में जाते हैं। जब व्हेन वी सी द वेव्स इन द ओशन, हाँ, जब हम वेव्स को देखते हैं, जब हम लहरों को देखते हैं ओशन में, तो एक एक लहर अलग है, लेकिन देखा जाए तो वो लहर और कुछ नहीं है, वो पानी ही है और वो समंदर ही है। समंदर से एक तरह से हम देखें तो वो लहरें दिखती है, और दूसरी तरह से देखें तो वो समंदर ही है। जब हम काफी सारे गहनों को देखते हैं तो किसी में हम किसको हम बैंगल बोलते हैं, किसको हम अंगूठी बोलते हैं, किसको हम गले का हार बोलते हैं, लेकिन वो एक तरीके से देखने का नजरिया है, लेकिन दूसरी तरह से अगर उसको देखे तो वो सारा सोना ही है। तो अगर सुनार के पास जाए तो वो बैंगल है या वो हार है वो वैसे नहीं देखेगा, वो सोना ही देखेगा। हाँ, एक गृहिणी है तो वो देखेगी कि हाँ ये बैंगल है, ये मीटी है, जो भी है। तो उस तरीके से तत्व तो वैसे एक ही है, लेकिन उसका विभाजन अलग अलग हुआ है। तो जब निर्गुण निराकार की बात करते हैं तो उसे सोना समझना है, उसे समंदर समझना है, और जब सगुण साकार की बात करते हैं तो उसे लहरें अलग अलग लहरें समझना है, उसे अलग अलग गहने समझना है। तो उसी तरह से ये प्लुरालिटी एक में से ही ये प्लुरालिटी कैसे आई है। आदि शंकराचार्य बहुत सुंदर दूसरा एग्जाम्पल देते हैं कि ये एक ही चीज में से ये जड़ और चेतन दोनों कैसे आए। हाउ हैज द नॉन लिविंग एंड द लिविंग बोथ कम फ्रॉम वन। तो जैसे मकड़ी का एग्जाम्पल अगर हम लेते हैं तो वो मकड़ी ही है जिसके मुंह से वो लार बनती है और फिर वो लार से वो झाला बनता है। हाँ, तो जैसे मकड़ी के मुंह से वो लार निकलती और झाला बनता है, तो मकड़ी अपने आप में चेतन है, लेकिन जब वो झाला बनता है तो वो जड़ हो जाता है। उसी तरह से ये जो ब्रह्मन है उसके ऊपर जब ये माया का प्रभाव आता है तो जो चेतन तत्व है वो जड़ और चेतन दोनों में विभाजित होके ये पूरी सृष्टि की रचना होती है इससे। अब ये अद्वैत वेदांत को समझने का एक बहुत सुंदर तरीका जो है वो आदि शंकराचार्य ने दिया है, वो है बहिरंग साधना और अंतरंग साधना। वैसे तो थोड़ा सा ये अद्वैत वेदांत को समझना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन साथ में रहेंगे तो बहुत इजीली और बहुत इट विल बी यू विल रियली एंजॉय द फिलॉसफी दैट इज गिवन बाय आर स्क्रिप्चर्स। तो ये जो बहिरंग साधना जो अंतरंग साधना है उसकी बात करते हैं। तो बहिरंग साधना में आदि शंकर क्योंकि ये तत्व जो कि हमें दिखाई नहीं देता निर्गुण है, क्योंकि तो गुण नहीं है यानी कि कलर नहीं है यानी कि शेप नहीं है, तो उसको आप देखेंगे कैसे। और निर्गुण इसमें कोई क्वालिटी नहीं है तो आप उसको समझेंगे कैसे। और निराकार यानी कि उसमें कोई शेप नहीं है, कोई फॉर्म नहीं है, तो ये तत्वों को आप समझेंगे कैसे। तो ये तत्व को समझने के लिए आदि शंकराचार्य ने दो साधनाएं दी है, वो है बहिरंग साधना और अंतरंग साधना। तो ये बहिरंग साधना क्या है, तो वो है साधन चतुष्टय। साधन चतुष्टय में चार भाग, चतुष्टय मींस चार भाग आते हैं, और साधन यानी कि साधना करना। तो उसमें एक है विवेक, दूसरा है वैराग्य, तीसरा है षड्संपत, और चौथा है मुमुक्षुत्व। अगर
अद्वैत वेदांत को समझना है तो एक साधक को ये सारी चीजें आनी ही चाहिए। तो विवेक क्या है? तो विवेक ये है कि समझना कि क्या रियल है और क्या अनरियल है। अभी रियल का डेफिनेशन क्या है? तो जैसे कि जो भी बदलता रहता है वो अनरियल है, तो जो नहीं बदलता वो रियल है। तो हमारे में जो विचार है, हर एक सेकंड में सैकड़ों विचार आते हैं, तो दैट इज एन इल्यूजन। जो पूरी बॉडी को ले तो बचपन से लेके बुढ़ापे तक बॉडी पूरी तरह से बदलती रहती है, सो दैट इज आल्सो नॉट रियल। सांसों को ले तो सांसें आती जाती रहती है, बदलती रहती है, कई कई बार फास्ट हो जाती है, कई बार स्लो हो जाती है, तो दैट इज आल्सो नॉट रियल। लेकिन वो तत्व जो कि इस बॉडी का विटनेस है, वो तत्व जो कि इस सांसों का विटनेस है, वो है जो कि रियल है। कौन सा ऐसा तत्व है जो मुझे बताता है कि बचपन से लेके बुढ़ापे तक, मरने तक मैं ही वो हूं? हाँ, नहीं तो सोने के बाद उठे तो ऐसा नहीं है कि हमें फील होता है कि हम कोई दूसरे बन गए। बचपन से लेके बुढ़ापे तक हमें पता है कि हम ही हैं और कोई नहीं है, तो वो जो तत्व है वो रियल है। बाकी सारा कुछ है वो रियल नहीं है, और जो रियल नहीं है वो सेल्फ नहीं है। हाँ, सो ये विवेक आना कि क्या रियल है और क्या रियल नहीं है, और क्या सेल्फ है, आत्म तत्व है, और क्या आत्म तत्व नहीं है। एक एग्जाम्पल लेते हैं क्या सेल्फ और नॉन सेल्फ का। तो जैसे आप देखेंगे कि अन्य आपकी आंखों पे पट्टी बांध दी, तो आपको रूम में क्या है वो पता नहीं चलेगा। रूम में जानकारी कुछ क्या है क्या नहीं है वो जानने के लिए एक तो आपकी आंखों की पट्टी खोलनी पड़ेगी, दूसरी लाइट, अंधेरा है तो उसमें लाइट जलानी पड़ेगी, तभी आपको पता चलेगा कि बाहर है। लेकिन आंखों पे पट्टी है और कोई आपको पूछे कि आप है कि नहीं है, तो तुरंत उसके कोई डाउट नहीं है, आप हैं, वो आपको पता है। सो दैट व्हाट इज सेल्फ एंड व्हाट इज नॉन सेल्फ। नॉन सेल्फ इज समथिंग दैट You see, जैसे अगर आप किसी का हाथ नहीं है, किसी का पैर नहीं है, तो वो आदमी फिर भी है, उसमें क्या है ऐसा जो बताता है कि मैं तो हूँ। हाँ, इन अंगों की थोड़ी सी कमी है, लेकिन उसके बावजूद मैं हूँ वो पता चलता है। सो दैट मैं हूँ वो क्या है, वो सेल्फ है। उसके अलावा बाकी सारी चीजें जो है वो नॉन सेल्फ है। तो ये विवेक डेवलप करना ये पहला स्टेप है साधन चतुष्टय का। उसके बाद आता है वैराग्य। अब ये विवेक को डेवलप करने के लिए वैराग्य की का होना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर मन हमेशा बाहर की तरफ जाता रहेगा, इंद्रियां हमेशा बाहर की तरफ जाती रहेंगी, तो वो इंद्रियां शांत नहीं हो सकती। अगर वो इंद्रियां शांत नहीं हो सकती, तो अंदर के तत्व को जानने का हमें कोई मौका नहीं मिलता। इसलिए जब वैराग्य आता है तो इंद्रियां जो बाहर की तरफ बहिर्मुखी है हमेशा, वो अंतर्मुखी होके शांत हो जाएंगी। और जैसे पानी में अगर कोई एक पत्थर डाला तो पानी में रिपल्स आ जाते हैं, वैसे जब जब इंद्रियां, जब तक इंद्रियां बाहर मुखी हैं, तो उसमें वो रिपल्स जैसे थॉट्स एक के बाद एक वृत्तियां आने लगती है, तो मन शांत नहीं हो पाता और मन अंदर का जो तत्व है उसे महसूस नहीं कर पाता। जैसे शांत पानी में आपको नीचे जो है वो सारा कुछ, एक तालाब अगर आप लेते हैं तो वो तालाब अगर शांत है, तो उसमें तालाब में पानी के नीचे क्या है वो सारी सृष्टि हमें पता चलती है, चाहे वो पेबल्स होए, चाहे वो मछलियां होए, जो भी हो तो वो हमें पता चलता है। सो वी कैन ओनली नो आवरसेल्फ्स, द सेल्फ एस्पेक्ट, ओनली व्हेन द माइंड इज क्वाइट एंड दैट सेल्फ इज रिफ्लेक्टेड ऑन द मिरर।
क्लियर ऑफ माइंड. तो ये वैराग्य होना बहुत जरूरी है. जब तक इंद्रियां भागती रहेंगी, जब तक मन शांत नहीं होगा, तब तक हमें अंदर के तत्व का, सेल्फ आत्म तत्व का पता नहीं चलेगा. उसके बाद आते हैं षड संपत, यानी कि ये शांत करने का जो डिसिप्लिन जो डेवलप करना है वो कैसे करना है. तो उसमें छह चीजें आती है, षड संपत्ति, यानी छह संपत्ति जो हमें डेवलप करनी है वो है शम, दम, उपरति, तितिक्षा, श्रद्धा और समाधान. तो ये शम क्या है? तो शम है माइंड, मेंटल पीस. जो मेंटल कामनेस जिसकी हमने बात की वो है शम. वैराग्य को डेवलप करने के लिए ये षड संपत्ति का होना बहुत जरूरी है. फिर आता है दम, यानी कि इंद्रियों का दमन करना. या जो बाहर से जो सारा कुछ स्टिमुलस हमेशा आता रहता है, आंखें कुछ देखती है, कान सुनते हैं, जिह्वा टेस्ट लेती है, नाक से स्मेल आती है, वो सारा कुछ बाहर की जो इंद्रियों से आता रहता है. ऐसा नहीं है कि ये चीजें नहीं होंगी, ऐसा नहीं है कि हम हमेशा कान बंद करके बैठ सकते हैं, लेकिन वो जो सुनाई देता है उसमें रिएक्शंस जब कम होने लगते हैं तो वो हुआ इंद्रियों का दमन. यानी कि कुछ देखा तो वो कुछ अच्छा लगा, कुछ देखा तो फिर आंखें उधर ही चली गई और वही चीज चाहिए. ये सारा कुछ पीछे का जो अगर बंद हो जाता है तो वो इंद्रियों का दमन हो जाता है. जैसे जिह्वा पे कुछ टेस्ट आपको आया तो वैसा नहीं कि फिर वही चीज हमें, मतलब एक गुलाब जामुन हमने खाया तो वैसा नहीं कि बस वही चाहिए और कुछ नहीं. जब एक से संतोष हो गया, उस तरीके का जब होता है तो वो इंद्रियों का दमन होता है. तो ये दम हुआ. उसके बाद उपरति, यानी कि जो हमारी ड्यूटी है उसको अच्छी तरह से निभाना. और जो हमारे धर्म में नहीं है, जैसे कि अगर एक स्टूडेंट है तो उसका धर्म है कि पढ़ाई करना, एक अगर पिता है तो उसका धर्म है कि परिवार का पालन करना, बच्चों का पालन करना, अगर एक माता है तो उसका धर्म है कि परिवार ठीक से चल रहा है उसको देखना, अगर एक शिक्षक है तो उसका धर्म है कि पढ़ाई अच्छी तरह से कराना. तो ये जो धर्म, अपने अपने धर्म ड्यूटी को अच्छी तरह से निभाना, वो है उपरति. और जो हमारे धर्म में उस समय नहीं है उसको नहीं करना. जैसे कि एक स्टूडेंट है, कल एग्जाम है और आज मूवी देखने चला गया, तो वो फिर उपरति से ऑपोजिट हो गया. तो ये शम, दम, उपरति. उसके बाद आता है तितिक्षा. कई बार होता है कि कुछ सारी चीजें जब हम अर्जित करने की कोशिश करते हैं तो उसमें बहुत सारी डिफिकल्टीज आती है, तो वो डिफिकल्टीज को शांत स्वभाव से, बिना ज्यादा हलन, मतलब दिमाग को डिस्टर्ब किए, हम उससे गो थ्रू कर लेते हैं. या वी गो थ्रू द डिफिकल्टीज विदाउट मच ऑफ डिस्टर्बेंस, मेंटल डिस्टर्बेंस, दैट इज नोन एज तितिक्षा, फोर बैरेंस जिसको बोलते हैं, जो कि नॉट अलाउविंग आवरसेल्व्स टू गेट डिस्टर्ब्ड, या कीपिंग काम इन द वर्स्ट ऑफ द सिचुएशन. उसके बाद है श्रद्धा, हैविंग फेथ. क्योंकि ये जो अब जैसे देखा जाए, अभी लाइव एग्जांपल अद्वैत वेदांत की बात करते हैं कि ये ब्रह्मन की बात करते हैं, आत्म तत्व की बात करते हैं, तो हालांकि बोलते हैं कि शरीर इज एन इल्यूजन, जो आत्म तत्व है वही सही है, लेकिन हमें ऐसा फील नहीं होता है. अगर मेरे हाथ में कुछ लगा है तो मुझे पेन हो रहा है तो वो रियल है मेरे लिए, है ना. तो उसमें मुझे ये शरीर अनरियल है और ये आत्म तत्व है वही रियल है, वो मुझे अनुभव नहीं हो रहा है. लेकिन जब गुरु कहते हैं या तो स्क्रिप्चर्स बोलते हैं कि ये है वो अनरियल है और आत्म तत्व है वही रियल है, तो उसको अनुभव करने के लिए गुरुओं में श्रद्धा रखना और वेदास स्क्रिप्चर्स में श्रद्धा रखना, दैट इज द श्रद्धा पार्ट ऑफ द ट्रेनिंग. या एंड देन कम्स द समाधान, विच इज द मेडिटेशन और कंप्लीट फोकस कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द माइंड, वो कॉन्सेंट्रेशन, वो फोकस डेवलप करना. यहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग एक बात आती है कि जैसे हम
अद्वैत वेदांत ले ले, न्याय वैशेषिक ले ले, पूर्व मीमांसा ले ले, सब में योग का बहुत बड़ा महत्व है। क्योंकि अगर हम देखें तो ये क्वालिटीज डेवलप करने के लिए, वैराग्य को डेवलप करने के लिए, ये श्रद्धा को डेवलप करने के लिए, समाधान को डेवलप करने के लिए योग की बहुत आवश्यकता है। जो वृत्तियां कंटिन्यूअस चलती रहती है मन के ऊपर, ये जो वृत्तियां कंटिन्यूअस चलती रहती है, जो इंद्रियां जो हमेशा बाहर जाती है, तो वहां पे भी बोला है कि अपना प्रत्याहार करना है, या चित्त वृत्ति का निरोध करना है, इंद्रियों का प्रत्याहार करना है। प्रतिपक्ष भावनम, यानी कि श्रद्धा डेवलप करनी है, तितिक्षा डेवलप करनी है, वो सारा कुछ तो योग के बिना, और मेडिटेशन जो करना है तो वो योग के बिना पॉसिबल नहीं है। तो ये जो वर्च्यूज डेवलप करने हैं उसमें भी योग एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। ये पॉसिबल, अगर ये आत्म तत्व को आपको जानना है, महसूस करना है, तो उसके लिए एक बर्निंग डिजायर टू नो द सेल्फ विच इज नोन एज मुमुक्षुत्व, या वो होना बहुत ही जरूरी है। अगर वो मोक्ष की अवस्था तक पहुंचना है तो उसके लिए सारी चीजों को एक साइड रख के ये बर्निंग डिजायर टू नो द सेल्फ इज वेरी इंपॉर्टेंट। एंड वो मुमुक्षुत्व वो बोलते हैं कि बहुत सारी योनियों से जैसे हम पास हुए हैं, तो वो कुछ संस्कार लेके आए हैं, और कुछ हम अगर इस एनवायरनमेंट में रहते हैं, गुरु के साथ रहते हैं, सत्संग में रहते हैं, तो वो मुमुक्षुत्व की जो अग्नि है वो और प्रज्वलित हो जाती है। अब इसके बाद ये तो बाह्य साधन हो गए, या मेंटल डेवलपमेंट ये बाह्य साधन हो गए, जो बाह्य साधन चतुरंग जो साधन है वो की विवेक, वैराग्य, षड संपत्त और मुमुक्षुत्व। उसके बाद आती है आंतरिक साधना, क्या तो अंतरंग साधना में जो तीन अंग है वो है श्रवण, मनन और निधिध्यास। और ये अंतरंग साधना तभी पॉसिबल है जब साधन चतुष्टय हमने अच्छी तरह से उसका अभ्यास किया है और उसमें हम प्रतिष्ठित हुए हैं। When we have settled in साधन चतुष्टय, only then this internal साधना, अंतरंग साधना is possible। तो ये अंतरंग साधना क्या है? तो श्रवण, मनन और निधिध्यास। तो श्रवण क्या है? गुरुओं और ग्रंथों को बार बार पढ़ना, बार बार सुनना, सत्संग में कंटिन्यूअसली सत्संग में रहना। अब जब कंटिन्यूअस सत्संग होता है तो जो मन में जो परतें जमी हुई है वो परतें कहीं ना कहीं वो थोड़ी थोड़ी कम होती जाती है। कम कैसे होगी? जब आप उस पे रिफ्लेक्ट करेंगे, मनन करेंगे, यानी कि अगर गुरु ने कहा है कि हम आत्म तत्व है, हम शरीर नहीं है, तो किस तरह से हम शरीर नहीं है? हमें तो शरीर ही फील हो रहा है, मैं तो शरीर के तौर पे ही काम कर रही हूँ और पूरा कुछ जो है वो शरीर ही से हो रहा है, तो कैसे मैं मानूं कि ये शरीर मैं नहीं हूँ? तो वो मेडिटेशन में फिर होता है कि अगर किसी का हाथ नहीं है, जैसे हमने पहले बात की, फिर भी मैं तो हूँ। अगर ये सांसों को थोड़ी देर तक हम रोक लें, फिर भी कुछ तो अंदर ऐसा है जो बोलता है कि मैं जीवित हूं और मुझे अभी सांस लेना है। हाँ, तो वैसे मनन कंटिन्यूअस जब ये मनन होता रहता है तो कहीं ना कहीं ये जन्मों की जो परतें हैं वो ढीली होती जाती हैं। जैसे कि अगर आप एक एग्जाम्पल ले तो वो दिया, पहले के जमाने में हमें वो फानस हुआ करता था जिसमें अंदर हम दिया जलाते थे, और बहुत टाइम तक अगर दिया जला है तो बाहर वो काली वो मेस जैसे लग जाती थी, दैट सूट वुड डेवलप अकर ऑन द इनसाइड ऑफ द ग्लास, या वो अविद्या की परतें लगी हुई है। जैसे जैसे साधना होती जाती है वैसे वैसे वो सूट कम होता जाता है और अंदर का जो आत्म तत्व है वो चमकने लगता है। सो दैट इनर लाइट विल समडे स्टार्ट बर्निंग सो ब्राइटली दैट सूट एंड ऑल विल लाइक यू नो डिसअपीयर। सो दैट इज इट। तो इसके लिए श्रुतियों में चार महावाक्यों की बात की है।
हाँ, और ये महावाक्य क्या है, किसका मनन करना है, तो उसके लिए श्रुतियों ने चार महावाक्यों की बात की है। और ये जो चार महावाक्य है वो अलग अलग उपनिषदों से लिए गए हैं। तो पहले जो है, जब शिष्य गुरु के पास जाता है, गुरु उसे बोलता है कि तुम वो तत्व हो, तुम ये शरीर नहीं हो, तुम ये इंद्रियां नहीं हो, तुम ये मन नहीं हो, तुम वो तत्व हो, तत्वसी। के लिए फिर श्रवण, उपनिषदों का श्रवण, और फिर बहुत सारा मनन शिष्य करता है। तो कहीं ना कहीं जाके शिष्य को ये महसूस होता है कि अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही वो ब्राह्मण हूँ। हाँ, तो धीरे धीरे वो अनुभूति, पहले जब हम देखेंगे तो थोड़ा सा फ्लिकर होगा, थोड़ी सी एक अंदर से, कई बार ऐसे होता है, वो फीलिंग आती है जबकि हमें लगता है कि ये शरीर से हम कुछ अलग है। हर एक व्यक्ति को ये फीलिंग कभी ना कभी आई है, लेकिन वो फीलिंग को ज्यादा से ज्यादा वो फीलिंग में रहना, हाँ, और फिर एक स्टेट ऐसी आती है जहां पे उसको लगता है कि मैं ही वो ब्राह्मण हूं, उसके बाद वो अहम ब्रह्मास्मि और फिर अयम आत्मा ब्राह्मण, वो फीलिंग एस्टैब्लिश होने लगती है, वो फ्लिकर जो कहीं एकाद वो वो एकाद वो एक्सपीरियंस हुआ, फिर उसको प्रतिष्ठित करना, वो अयम आत्मा ब्राह्मण, मैं ही वो ब्राह्मण हूँ, ये इसको एस्टैब्लिश करना, और उसके बाद ये ज्ञान जब डेवलप हो जाता है तो वो है प्रज्ञानम ब्राह्मण, यानी कि अब ये ज्ञान पूरी तरह से, ये जो ज्ञान है उसमें वो शिष्य प्रतिष्ठित हो गया है, तो वो है प्रज्ञानम ब्राह्मण। तो तत्वमसि जो है सूत्र, वो लिया गया है छांदोग्य उपनिषद से, और ये जो है श्वेत केतु और उद्दालक के बीच में का संवाद है, जहाँ की ऋषि उद्दालक श्वेत केतु को कहते हैं कि तत्वमसि यू आर गॉड। उसके बाद जो अहम ब्रह्मास्मि जो सूत्र लिया गया है वो है बृहदारण्यक उपनिषद से लिया गया सूत्र है, और वो यजुर्वेद का हिस्सा है। उसके बाद आता है अयम आत्मा ब्राह्मण, जो कि मांडुक्य उपनिषद से लिया गया है और वो अथर्व वेद का हिस्सा है। जैसे हमने पहले ही समझा था कि वेदों का जो अंतिम भाग है वो उपनिषद है, तो अथर्व वेद का जो अंतिम भाग मांडुक्य उपनिषद है उससे ये सूत्र लिया गया है अयम आत्मा ब्राह्मण। और उसके बाद आता है प्रज्ञानम ब्राह्मण, जो कि ऋग्वेद में ऐतिरीय उपनिषद से लिया गया वाक्य है। अब थोड़ा सा अद्वैत वेदांत को और प्रैक्टिकल एग्जाम्पल से हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जैसे एट दिस पॉइंट, हाँ, जैसे अभी इस लेवल पे हम अगर जागृत अवस्था में हैं, तो हमारी सारी इंद्रियां और मन सभी कुछ काम कर रहा है, बाहर की सृष्टि का भी हमें अनुभव हो रहा है और अंदर की सृष्टि का भी हमें अनुभव हो रहा है। हाँ, तो इंटरनल एनवायरनमेंट, वी आर अवेयर ऑफ द इंटरनल एनवायरनमेंट एज वेल एज वी आर अवेयर ऑफ द एक्सटर्नल एनवायरनमेंट। वी आर अवेयर ऑफ द एक्सटर्नल एनवायरनमेंट थ्रू द सिक्स सेंस, फाइव सेंस ऑर्गन्स, एंड इंटरनल एनवायरनमेंट थ्रू माइंड। ये जागृत अवस्था है। फिर आती है सुषुप्ति अवस्था। अब सुषुप्ति अवस्था की बात करें तो वहां पे इंद्रियां जो है, आपके जो कान नाक आंख वगैरह जो पांच इंद्रियां हैं वो काम नहीं कर रही, लेकिन जो मन है वो काम कर रहा है, वो अंदर की सृष्टि का हमें अनुभव करा रहा है। सॉरी, स्वप्न अवस्था, स्वप्न अवस्था में वो अंदर की सृष्टि का हमें अनुभव करा रहा है, और वो स्वप्न में हमें जो भी पिछले जन्मों का या ये जन्म में जो भी हमने देखा है उसका अनुभव हो रहा है। लेकिन
जैसे ही ये स्वप्न अवस्था से हम जागृत अवस्था में आते हैं तो हमें पता चलता है कि जो स्वप्न में हमने देखा, जो स्वप्न में हमने देखा वो सारा कुछ क्या बोलते हैं, इट वॉज एन इल्यूजन ओनली। जैसे अगर स्वप्न में हमने बाघ देखा एंड द टाइगर द लायन इज कमिंग रशिंग टुवर्ड्स अस, तो पसीना पसीना हम हो जाते हैं और स्वप्न में ही हम भागने लगते हैं, वो पूरा जैसे चल रहा है वैसे। लेकिन जैसे ही हम जाग गए तो पता चलता है कि ये तो स्वप्न था, हाँ ये रियल नहीं था। वैसे ही आदि शंकराचार्य बोलते हैं कि ये जो जागृत अवस्था है वो भी एक लंबा सा स्वप्न है। जब हमें अपने आत्म तत्व का पता चलेगा और हम वो चौथी अवस्था यानी कि तुरिया अवस्था में चले जाएंगे तो पता चलेगा कि ये भी एक स्वप्न ही था और हम जो पूरा संसार जो चल रहा है वो स्वप्न चक्र में चल रहा है। लेकिन जब तक वो आत्म तत्व को हम जागृत नहीं करते तब तक continuously we will be in that state of punarapi janani punarapi maranam, matlab बार बार हम जन्म लेते जाएंगे और मरते जाएंगे, जन्म लेते जाएंगे और मरते जाएंगे और 84 लाख योनियों से हम पास होते जाएंगे। क्या जब तक वो आत्म तत्व को हम नहीं जान लेते तब तक। तो आदि शंकराचार्य ने भी यही कहा है कि उस वो जानकारी जब तक वो अनुभूति तक हम नहीं पहुंचते तब तक ये जो दुख और जो सुख जिससे हम कंटिन्यूअसली पास होते रहे हैं वो खत्म होने वाला नहीं है। दुख और सुख के अगर साइकिल से इफ वी वांट टू क्रॉस द साइकिल ऑफ हैप्पीनेस एंड पेन एंड बी इन दैट कंटिन्यूअस स्टेट ऑफ ब्लिस, इन दैट केस वी विल हैव टू रीच दिस स्टेट ऑफ सेल्फ रियलाइजेशन। And वो स्टेट सेल्फ रियलाइजेशन तभी हो सकेगा जब ये सारा कुछ साधन चतुष्टय जो बाह्य साधना है और अंतरंग साधना जो है श्रवण मनन और निधि ध्यास हम नहीं कर पाते। तो अभी यहाँ पे थोड़ा सा मैं ब्रेक लेती हूँ क्योंकि ये टॉपिक काफी टफ है अगर फर्स्ट टाइमर्स हैं तो मैं यहाँ पे ब्रेक लेके क्वेश्चंस के लिए आई इन्वाइट if anybody wants to ask any questions, because I know that it might get a little heavy. कहाँ पे कुछ ब्रेक लग रहा है, कहाँ पे कुछ ऐसा है जो आप पूछना चाह रहे हैं? प्रीति मैम, was this the first session on Advaita Vedanta? नो मैडम, यूर्स इज द फर्स्ट वन। एग्जैक्टली ऐसे टॉपिक पे अभी तक हुआ नहीं है थियोरेटिकली। इस टॉपिक पे अभी तक हुआ नहीं है इसलिए थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि शायद हैवी हो सकता है। अगर किसी को कोई क्वेश्चंस है तो पूछ सकते हैं। मैम हाँ जी, हेलो हाँ जी, आपने मैम सड़ संपत्ति बताया, उसमें सड़ संपत्ति में श्रद्धा के बाद क्या बताया आपने? समाधान मेडिटेशन, समाधान मेडिटेशन। हेलो, समाधान के बारे में थोड़ा विश्लेषण करोगे आप? मुझे आपकी आवाज अच्छे से नहीं आ रही है, जस्ट गिव मी अ मिनट। समाधान थोड़ा सा लाउड विश्लेषण पूर्व बताइए बोला। हाँ जी, समाधान के बारे में थोड़ा विश्लेषण पूर्व बताइए। हाँ, समाधान यानी स्टेट ऑफ मेडिटेशन। जब हम आवाज नहीं आ रही मैम, आवाज नहीं आ रही है, योग की बात करते हैं तो हाँ। योग में कैन यू हियर मी नाउ? अभी आवाज आ रही है? हेलो, अभी आ रही है। अभी हाँ, हाँ। जब हम अष्टांग योग की बात करते हैं तो उसमें यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान और समाधि, तो ये जो धारणा ध्यान और समाधि की जो अवस्था है वो है समाधान।
मन को धीरे धीरे एक स्थिति पे लगाना. देखिए यहाँ पे है ना, देर आर मेनी वेज टू ट्रेन द माइंड एंड रीच द स्टेट ऑफ मेडिटेशन. तो एक तो है कि कंटिन्यूस आप श्रवण करते जा रहे हैं और कहीं ना कहीं जैसे इस स्टेट में अभी बहुत कुछ कर सकते थे. अभी आज वर्किंग डे है, आप बिजनेस में होते, जॉब होते, सारा कुछ कर सकते हैं, लेकिन वो सभी चीजों से बाहर निकल के आप यहाँ आके बैठे हैं. तो कुछ तो आपके अंदर के जो संस्कार है वो जागृत हुए हैं, जो कि आपको बोल रहे हैं कि मुझे इस साधना में आगे बढ़ना है. इसके बारे में साधना बाद की बात है, लेकिन इसके बारे में जानकारी लेनी है. उपनिषदों में क्या है, वेदों में क्या है, उसके बारे में जानकारी लेनी है. अब एक तो ये मेंटल स्टेट हुई श्रवण से, उसके बाद अगर जानकारी है तो उस अवस्था में पहुंचे कैसे. तो उस अवस्था में पहुंचे तो सारे ही दर्शनों ने योग का ही आसरा लिया है. और ये जो धारणा, ध्यान और समाधि है, जो कि एक चीज के दिया, त्राटक ले लिया तो दिया ले लिया, या तो अपनी सांसों पे ध्यान देना, या तो ओमकार, कंटिन्यूअस ओमकार की साधना करना, कोई भी एक चीज को लेके उसको बार बार करते रहना. और उसमें जब आप स्थापित हो जाते हैं, जैसे डे टू डे वर्ल्डली एग्जाम्पल अगर हम लेते हैं तो संगीत है. तो ऑफकोर्स पिछले जन्म का संस्कार तो होता ही है, लेकिन हम जैसे हमने अगर कभी संगीत सीखा नहीं है तो पहले जब हम सीखते हैं तो कुछ समझ में नहीं आता है. सारे गमा पा क्या है, कैसे कर लेना है, कैसे बोलना है, कुछ समझ में नहीं आता है. लेकिन साल, दो साल, चार साल जब हमने प्रैक्टिस की तो ना ही वो सारे गमा सा समझ में आता है, लेकिन उससे ज्यादा हम राग में रह भी पाते हैं. पेंटर है तो पहले वो स्ट्रोक्स नहीं आते, लेकिन जैसे जैसे आपने वो प्रैक्टिस की तो वो पेंटिंग मतलब एक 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 वो पोएट्री जैसा बन जाता है. तो वैसे ही जैसे जैसे आप धारणा और ध्यारणा करते करते ध्यान में जब आप स्थापित होने लगते हैं तो वो धीरे धीरे आपको समाधि की ओर लेके जाता है. तो दैट इज वॉट इज समाधान, द धारणा, ध्यान एंड समाधि. और ये समाधि में भी पतंजलि योग सूत्र अगर हम करते हैं तो बहुत सारी स्टेज दी है. सवितर्क समाधि, निर्वितर्क समाधि, सविचार समाधि, निर्विचार समाधि. तो वैसे समाधि की भी अपनी बहुत सारी स्टेट्स हैं. सो ऑल ऑफ दैट विल फॉल अंडर समाधान. आई होप आई हैव आंसर्ड योर क्वेश्चन. थैंक यू. यस, ऑलराइट. एनीबॉडी एल्स? मैं चाहती हूँ कि क्वेश्चंस आए, क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा हैवी है और अगर पहली बार अगर आप सुन रहे हैं तो काफी सारे डाउट्स होंगे. तो ज्यादा टाइम मुझे मतलब क्वेश्चंस के लिए मैं रखना चाह रही हूँ कि कुछ भी डाउट है या जो भी हमने किया है उसमें भी अगर आप क्लैरिटी चाहते हैं तो उस पर भी बात कर सकते हैं. यस, yes, anyone? Nahin, should I add a little more information or this itself has become a lot? Thoda sa fir agar questions nahin hai, अगर इसी में कुछ क्लैरिटी चाहिए तो हम आगे ले सकते हैं, नहीं तो फिर मैं थोड़ा सा मेटाफिजिक्स की ओर बढ़ती हूँ. ये जो सारा कुछ हमने किया, सृष्टि कैसे बनी है, तो वो एपिस्टेमोलॉजी के बारे, मेटाफिजिक्स के बारे में बात की. अब एपिस्टेमोलॉजी के बारे में थोड़ी सी बात कर सकते हैं. राइट, सो आई विल गो इनटू अ लिटिल मोर डिटेल नाउ. जैसे कि हमने पहले समझा था कि दर्शन शास्त्र, जैसे योग दर्शन है, सांख्य दर्शन है, न्याय वैशेषिक दर्शन है, या पूर्व मीमांसा और उत्तर मीमांसा, जो कि अद्वैत वेदांत हम कर रहे हैं, ये दर्शन शास्त्रों में दो चीजें हर एक दर्शन शास्त्र में होनी जरूरी है, तभी उसको एक परिपूर्ण दर्शन बोला जाता है. वो क्या है? तो एपिस्टेमोलॉजी और मेटाफिजिक्स. मेटाफिजिक्स यानी ये सृष्टि कैसे बनी है,
how is the world made, what is the world made up of. Yeah, and we saw that in Yoga Darshan, आपने देखा होगा कि दो चीजों से सृष्टि बनी हुई है. एक तो है कि प्रकृति और दूसरा है पुरुष. जबकि वेदांत में हमने देखा, अद्वैत वेदांत में पूरी सृष्टि एक ही तत्व से बनी है और वो तत्व है ब्रह्म तत्व. हाँ, और ये ब्रह्म तत्व से माया निकलती है और माया से फिर ये सारी सृष्टि का निर्माण होता है. तो वो है मेटाफिजिक्स पार्ट ऑफ इट. अब एपिस्टेमोलॉजी की बात करें तो ये सृष्टि तो बनी हुई है, लेकिन ये सृष्टि की जानकारी हम कैसे ले. तो सांख्य और योग फिलोसफी में तीन तरीके से सृष्टि को जाना जाता है. कैन एनीबडी गिव मी व्हाट आर द मींस ऑफ नॉलेज, हाउ डू यू गेट द नॉलेज ऑफ द वर्ल्ड अकॉर्डिंग टू द योग फिलोसफी. आइडिया है योग फिलोसफी में सृष्टि को कैसे जाने हम. इन हाउ डू यू गेट इंफॉर्मेशन अबाउट. मेरी आवाज कट रही है क्या? इट्स प्रॉपर नो. हाँ, योग ब्रह्मांड, ब्रह्मांड मैडम उसको ब्रह्मांड बोलते हैं. ब्रह्मांड ब्रह्मन बोलते हैं. ब्रह्मन, ब्रह्मांड यानी सृष्टि और ब्रह्मन यानी ये तत्व जिसमें से ये सृष्टि का निर्माण हुआ है. ओके मैडम, ओके. ब्रह्मांड यानी ये पूरी सृष्टि, ब्रह्मांड यानी यूनिवर्स, और ब्रह्मन यानी ये जो तत्व जिसमें से ये पूरी सृष्टि का निर्माण हुआ है. तो सांख्य दर्शन में तीन तरीके से सृष्टि का हमें इंफॉर्मेशन मिलता है. वो है प्रत्यक्ष, अनुमान और आगम. ख्याल आ रहा है? एनी रिमेम्बरेंस ऑफ दिस और नो? प्रत्यक्ष यानी क्या? तो प्रत्यक्ष यानी ये इंद्रियों से जो हमें ज्ञान होता है, आंखों ने कुछ किस चीज को देखा या स्किन ने किस चीज को टच किया, तो वो प्रत्यक्ष या पांचों इंद्रियों से जो हमें ज्ञान होता है वो प्रत्यक्ष ज्ञान है. अनुमान ज्ञान यानी क्या? कि हम अभी इधर रूम में बैठे हैं तो धूप है, तो हम अनुमान लगा सकते हैं कि रास्ते पूरे सूखे होंगे क्योंकि धूप है और आगे भी कोई बारिश सुबह से नहीं हुई तो रास्ते सूखे होने चाहिए. तो ये अनुमान ज्ञान है. इसमें क्या होता है कि आप जो रास्ता है उसे नहीं देख सकते, आंखों से आपने रास्ते को नहीं देखा, बट बारिश नहीं हुई है और धूप है तो आपने अनुमान लगाया कि रास्ते सूखे होंगे. तो यू आर गेटिंग इनडायरेक्ट नॉलेज ऑफ दैट ऑब्जेक्ट. जैसे कि हमने अगर बहुत दूर किसी बिल्डिंग में या किसी माउंटेन पे अगर धुआं निकल रहा है तो हम अनुमान लगाएंगे कि वहां आग लगी होगी. आग की लपटें हमें नहीं दिख रही, लेकिन धुआं अगर निकल रहा है तो उससे हमें पता चलेगा कि वहां पे आग लगी होगी. तो दैट इज द अनुमान प्रमाण. ठीक है, योग शास्त्र में ये शायद किया होगा, आपने नहीं किया है? अच्छा, तो ठीक है. तो थोड़ा सा प्रत्यक्ष, अनुमान, आगमानी, प्रमाणानी. तो प्रमाण जो सूत्र है वो उसी में इसके बारे में बात की है. 1.2 से लेके फिर मेरे ख्याल से 1.6 या 7 तक ये जाएंगे सारे सूत्र. तो दैट इज अनुमान प्रमाण. फिर ये सृष्टि को जानने का तीसरा तरीका योग शास्त्र में जो बताया गया है वो है आगम प्रमाण. आगम यानी क्या? के गुरुओं के मुख से जानना और स्क्रिप्चर्स यानी कि वेद और उपनिषद से जानना. तो गुरुओं के मुख से यानी कि या तो फिर जो उस फील्ड में माहिर है उससे जानना. वो क्या है? तो अगर डॉक्टर बताता है कि आपको ये बीमारी है तो वो उसमें आगम है. आगम प्रमाण कैसे होगा?
आप्त से होगा। आप्त यानी कौन? जो कि जानता भी है और जो कि सही बोलता भी है, वन हु नोज द ट्रूथ एंड वन हु स्पीक्स द ट्रूथ, तो वो है आप्त। तो आप्त से जो ज्ञान आता है उसको आगम प्रमाण बोलते हैं। आप्त वाक्य यानी कि वेद में जो लिखा है वो सही है उसको आप्त वाक्य बोलते हैं, और जो उस फील्ड में माहिर है उसे भी आप्त बोलते हैं। हाँ, तो जैसे इलेक्ट्रिशियन ने बोल दिया कि अरे आप तो थोड़ा सा आपकी आंख लाल हो गई तो आपको ये बीमारी है, तो वो आप्त नहीं है। लेकिन इलेक्ट्रिशियन ने अगर आपके इलेक्ट्रिक पॉइंट के बारे में कुछ बताया तो वो वहां पे आप्त हो गया। तो यानी आप्त यानी वन हु नोज द ट्रूथ एंड वन हु स्पीक्स द ट्रूथ। तो जीवंत यानी कि कोई इंसान या कोई गुरु, और जो स्क्रिप्चर्स में लिखा हुआ है वो भी आप्त वाक्य है। तो आगम प्रमाण है वो हमें दो तरीके से, आगम प्रमाण है वो हमें दो तरीके से मिलते हैं, एक तो जीवंत गुरु से या तो फिर स्क्रिप्चर से। तो प्रत्यक्ष अनुमान, प्रत्यक्ष प्रमाण यानी कि जो हमें पांच इंद्रियों से ज्ञान मिलता है वो प्रत्यक्ष प्रमाण। जो अनुमान प्रमाण, जहाँ के जहाँ पे इंद्रियां डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में नहीं आती है वो अनुमान, अनुमान से जो हमें पता चलता है वो अनुमान प्रमाण। और तीसरा है आगम प्रमाण या तो फिर शब्द प्रमाण उसे बोलते हैं, जहां पे गुरु के मुख से जो आता है वो, या तो फिर स्क्रिप्चर से जो इंफॉर्मेशन हमें आता है वो। अब सृष्टि को जानने का अद्वैत वेदांत में छह तरीके बताए हैं। न्याय में एक और तरीका ऐड किया है, वो है उपमान यानी कंपैरिजन करना। जैसे कि एक एक जो काउ शेपर्ड है, तो उसने सिर्फ जंगल में उसने गायें देखी है, लेकिन अब वो जंगल में जा रहा है तो कोई उसे बोलता है कि जो आपने गाय जो देखी है, जंगल में भी वैसी ही गाय होती है उसे गवय बोलते हैं, जिसके की ऐसे सींग है, जिसके की ऐसी मतलब उसको यहाँ पे बाल वगैरह ज्यादा होंगे उसको गवय बोलते हैं, वाइल्ड काउ बोलते हैं। और जैसी की आपकी गाय है वैसी ही जंगल में होती है, लेकिन वाइल्ड काउ से गवय बोलते हैं। तो अब ये जो जंगल में जाएगा और उसने जो गाय देखी है और उसने जो वाइल्ड काउ के बारे में सुना है, वो दोनों को वो साथ में रख के उसे पता चलेगा कि अरे ये तो बंदर है, ये तो कोई और एनिमल है, और फिर चार पैर है, सींग है और बाल है, वो जो सुना है और उसने जो गाय अपनी गाय देखी है, वो दोनों को साथ में रख के जब कंपैरिजन से नॉलेज आती है, जो कंपैरिजन से नॉलेज आती है उसे उपमान बोलते हैं, कंपैरेटिव नॉलेज या उपमान प्रमाण। और फिर अर्थापत्ति और अनुपलब्धि। अर्थापत्ति यानी क्या कि जो नॉर्मल जो रेगुलर वे से जो नॉलेज आती है, ये नॉलेज रेगुलर वे से नहीं है। जैसे कि प्लैनेट्स हैं तो वो अपने ऑर्बिट में मूव हो रहे हैं, लेकिन कोई एक प्लैनेट है जो कि अपने ऑर्बिट से अलग तरीके से मूव हो रहा है, तो वहां पे हमें नॉलेज मिली कि ये प्लैनेट अपने ही ऑर्बिट में नहीं मूव हो रहा है, तो हो सकता है कि वहां पे कुछ और ऐसा है जो मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट कर रहा है और इसकी नॉर्मल मूवमेंट है, वो नॉर्मल मूवमेंट से ये डिविएट हो गया। तो ऐसी नॉलेज जो है वो अर्थापत्ति बोली जाती है। जैसे एक देवदत्त जैसे एग्जाम्पल है कि वो बहुत मोटा है और वो बोलता है कि मैं तो खाता ही नहीं हूं, मैं तो कभी खाता ही नहीं हूं, तो फिर वहां पे वो अनुमान हम लगाते हैं कि ये रात को खाता होगा, वरना ये इंसान मोटा कैसे हो सकता है। तो वो जो डिविएशन में जो नॉलेज आती है उसे अर्थापत्ति कहते हैं। और अनुपलब्धि यानी कि नॉलेज जो कि अभी यहाँ पे उपलब्ध नहीं है उसका ज्ञान होना उसे अनुपलब्धि कहते हैं, जो अभी उपलब्ध नहीं है। जैसे कि अभी मेरे सामने कोई अगर घड़ा नहीं है और मैंने घड़े के बारे में सोचा तो वो अनुपलब्धि, द नॉलेज ऑफ समथिंग, मेरे मन में वो नॉलेज आ गई लेकिन वो चीज अभी यहाँ पे उपलब्ध नहीं है। कई बार होता है ना, काफी सारी चीजें जैसे हम किसी के बारे में सोचते हैं तो वो
इंसान अभी यहाँ पे उपलब्ध नहीं है, लेकिन उसके बारे में सोचा तो नॉलेज तो सारी आ गई, वो इंसान क्या, कौन है, कैसा है, उसके साथ हमारा व्यवहार कैसा है, वो सारी नॉलेज आ गई, तो वो अनुपलब्धि से नॉलेज बोली जाती है। अब ये सारी नॉलेज जो है, अच्छा अभी यहां तक किसी को कोई प्रश्न है क्या? हाँ ओके, तो ये सारी जो नॉलेज है, फिर भी मन से, शरीर से, इंद्रियों से ये नॉलेज आती है, लेकिन जो अद्वैत वेदांत की जो नॉलेज है, पराविद्या है, वो नॉलेज है, वो इंद्रियों पे निर्धारित नहीं है, वो इंद्रियों पे निर्भर नहीं है, दैट इज नॉट डिपेंडेंट ऑन द फाइव सेंस ऑर्गन्स एंड माइंड, दैट इज बियॉन्ड फाइव सेंस ऑर्गन्स एंड माइंड, दैट इज ओनली बाय एक्सपीरियंस। जैसे हमने पहले एग्जांपल लिया था कि अगर मुझे टेबल पे क्या पड़ा है उसकी अगर जानकारी लेनी है, तो वो जानकारी मैं आंखों से ही ले सकता हूँ, उसके साथ साथ मुझे लाइट भी चाहिए, हाँ सूर्य का प्रकाश चाहिए या तो आर्टिफिशियल लाइट चाहिए, लेकिन सूर्य को अगर जानना है तो वो खुद अपने आप में प्रकाशित है, वैसे वो आत्म तत्व को अगर जानना है तो अंदर वो खुद में प्रकाशित है, खुद में प्रकाशित है, उसे कोई और चीज नहीं है। जैसे आंखों पे मैंने पट्टी बांध दी और अंधेरे रूम में भी मैं बैठी हूं तो मुझे पता है कि मैं एग्जिस्ट कर रही हूँ, हाँ मुझे पता है कि मैं एग्जिस्ट कर रही हूँ, तो वो जानकारी हमें आत्म अनुभूति से ही मिलती है। तो अद्वैत वेदांत में आदि शंकराचार्य बोलते हैं कि पहले तो ये छह तरीके से आपको नॉलेज मिलेगी, लेकिन आगे जाके अगर आपको नॉलेज अपनी जो मोक्ष की तरफ जाना है तो आत्मा अनुभूति चाहिए, और वो आत्मा अनुभूति पराविद्या से ही आती है। तो एपिस्टेमोलॉजी के बारे में किसी को कोई प्रश्न या कुछ और जानकारी अगर चाहिए तो, सृष्टि जो बनी हुई है वो सृष्टि तो है, लेकिन वो सृष्टि की जानकारी हमें कैसे मिलेगी, तो वो एपिस्टेमोलॉजी बोला जाता है, ब्रांच ऑफ फिलोसफी विच इज नोन एज एपिस्टेमोलॉजी। और एपिस्टेमोलॉजी में ये छह तरीके जो कि अपराविद्या है, और ये एक तरीका जो कि आत्मा अनुभूति होती है वो पराविद्या है, उससे ये ट्रांसेंडेंटल नॉलेज आएगी। यस एवरीवन, any questions? I think I have some messages. No. Any questions? No, madam. Topic है. अरविंद जी, मैं मानती हूँ कि ये टॉपिक बहुत कठिन है, और अगर सांख्य और योग फिलॉसफी के बारे में अगर बैकग्राउंड नहीं है आप लोगों को, जो कि मैंने जाना कि बहुत कम है, क्योंकि ये प्रत्यक्ष एपिस्टेमोलॉजी के बारे में भी इतना ज्ञान नहीं था, तो ये टॉपिक थोड़ा डिफिकल्ट जाने वाला है, मैं समझ पा रही हूँ, और इसीलिए मैं थोड़ा टाइम रख रही हूँ कि आप क्वेश्चंस पूछे, जो हमने किया है उसके ऊपर अगर आप थोड़े से क्वेश्चंस और क्लैरिटी चाहते हैं तो आई विल बी मोर देन हैप्पी टू शेयर इट, बिकॉज मैं, मुझे लगता है कि इससे आगे मैं नहीं जाऊंगी प्रीति मैम, क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा सा डिफिकल्ट गया है, बैकग्राउंड बहुत मतलब शैलो बैकग्राउंड है, तो उसके लिए मैं और आगे नहीं जाऊंगी इसमें। अरविंद जी, आप पूछ सकते हैं क्या डिफिकल्ट लगा आपको। अरविंद जी, उपमान प्रमाण के बारे में बताएगा, उपमान प्रमाण, हाँ जी, उपमान प्रमाण के बारे में थोड़ा बताएगा। हाँ, ये कंपैरेटिव नॉलेज है, यहाँ पे प्रत्यक्ष प्रमाण नहीं है, जैसे कि मैंने आंखों से ये स्पीकर को देखा, हाँ तो ये प्रत्यक्ष प्रमाण हो गया, लेकिन अगर जैसे
पहली बार जैसे स्पीकर आपने देखा नहीं है, लेकिन कोई आपको बताए कि ये स्पीकर जो है वो डब्बे की तरह कुछ चीज होगी, उसमें कुछ ऐसा होगा कि जो हॉलो है उसमें से कुछ आवाज निकल रही होगी, और आप कहीं पे जाके आप ऐसी कोई चीज देखे जिसमें की आवाज निकल रही है, आप उस पर हाथ रखेंगे तो आपको वाइब्रेशंस फील होगा, तो वो आपने आपके जो मन में आपके मन में उसका पिक्चर है, किसी ने आपको जानकारी दी कि उसके ऊपर हाथ रखेंगे तो कुछ वाइब्रेशंस आएंगे, तो वो सारी चीजों को मिला के थोड़ा बहुत आपके मन के अंदर वो है, थोड़ा बहुत सामने वाले ने आपने आपको इंफॉर्मेशन दिया है, वो दोनों को मिला के जब आपको आप ये चीज देखेंगे तो आप वो सारी चीजें पाएंगे कि ये डब्बे की तरह है, इस पे हाथ रखता हूं तो कुछ वाइब्रेशंस भी होता है, तो ये स्पीकर है। ऐसी जब जानकारी डायरेक्ट परसेप्शन हुआ, लेकिन उसके डायरेक्ट परसेप्शन से ये ऐसे ही पड़ा होता तो मुझे जानकारी नहीं होती कि ये इसको स्पीकर बोला जाता है, लेकिन किसी और से मेरे को इंफॉर्मेशन दिया, वो इंफॉर्मेशन जो है वो मैंने इस पे लगाया और मुझे पता चला कि इसको स्पीकर बोलते हैं, उसे उपमान प्रमाण बोलते हैं। तो डायरेक्ट परसेप्शन के साथ साथ शब्दों से, किसी के शब्दों से जो नॉलेज आती है वो दोनों को मिलाते हैं तो वो उपमान प्रमाण बोला जाता है। ठीक है अरविंद जी, और कुछ अपना जो बिगिनिंग ऑफ द सेशन से यहाँ तक मेटाफिजिक्स में काफी क्वेश्चंस होंगे तो वो आप पूछेंगे तो मैं और क्लैरिफिकेशन दे पाऊंगी वहां पे। मैडम जी हेलो, एपिस्टेमोलॉजी में अपरा विद्या और परा विद्या का एक बार विश्लेषण, मेरे को एक पॉइंट बता दीजिए उसका, अपरा विद्या और परा विद्या। अपरा विद्या जो जो अपरा विद्या है वो आपको पांच सेंस, आपकी जो इंद्रियां हैं और आपका जो मन है उससे जो नॉलेज आती है वो अपरा विद्या है, यानी कि ये भौतिक जगत की जो नॉलेज है, मतलब आंखें देखती हैं, कान सुनते हैं, स्किन से महसूस होता है अभी ये वातावरण में गर्मी है या ठंडी है, तो वो सारी जो बाहर बाह्य जगत की जो इंफॉर्मेशन आती है और आंतरिक जगत की, जैसे मुझे अंदर से हेडेक है या पेन है या भूख लगी है या बहुत शांत है आज मुझे बहुत अच्छा अंदर से फील हो रहा है, तो आंतरिक जगत की जो नॉलेज आती है वो मन से आती है और बाह्य जगत की जो नॉलेज आती है वो इंद्रियों और मन से आती है, तो उसे अपराविद्या बोलते हैं। और जो अनुभूति के द्वारा आती है, कई बार वो इंट्यूशन होता है, जैसे छोटा बच्चा, हमने बहुत सिंपल एग्जांपल्स लेते हैं, छोटे बच्चे को कई बार अगर पेरेंट कोई बाहर जाता है तो वो रोने लगता है कि आप बाहर मत जाइए, हाँ, और कई बार हम बोलते हैं कि इसको अनुभूति हो रही है बाहर मत जाइए, तो वो जो इंट्यूटिव नॉलेज है कि कई बार और पेरेंट होता है कि बाहर चले गए तो कुछ एक्सीडेंट जैसे हो गया, सो वो जो इंट्यूटिव नॉलेज जो होती है उसे अपरा विद्या में डालते हैं, और उसके आगे जाके, दैट इज अ वेरी स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ अपरा विद्या, उससे आगे जाके जब हमें अनुभूति जब होने लगती है, जो इंद्रियों से परे है, इंद्रियों गोचर, इंद्रियों से परे जो नॉलेज आती है वो है परा विद्या, या तो इंद्रियों से जो भौतिक जगत की जानकारी हमें मिलती है या तो आंतरिक जगत की जो जानकारी मिलती है वो अपरा विद्या, और परा विद्या इंद्रियों से ऊपर उठ के जो हमें नॉलेज आती है वो परा विद्या है। थैंक यू मैडम। या मेटाफिजिक्स में मुझे पता है बहुत सारे क्वेश्चंस होने चाहिए, और जितना आप पूछेंगे उतना मैं क्लैरिटी आपको दे पाऊंगी। मैम ये सिक्स पार्ट जो आपने बताए थे, ये प्रत्यक्ष, इसमें जो सातवां जो आपने बताया ये सेवंथ पार्ट है क्या, पराविद्या, ये जो चीजें आपने मुझे बताई, आवाज में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है, एक मिनट, हाँ मुझे आवाज में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है। हेलो
हेलो जी मैम, आप आवाज आ रहा है मैम? हेलो हेलो, यस मैम, यू आर ऑडिबल बट लिटिल बिट वॉइस इज ब्रेकिंग. सुन पा रहे हैं मेरा? ओके हेलो. हिमाली मैम, कैन यू हियर मी? वी गो विथ व्हाटएवर इज पॉसिबल एट दिस पॉइंट. हाँ जी, क्वेश्चन कौन पूछ रहा था? यस आई कैन हियर यू. यस, डॉक्टर राहुल, आप कुछ पूछना? हेलो. हाँ सुशील सर, हाँ आप मैम, कुछ मैम की आवाज़ नहीं आ रही शायद. जी, आप पूछिए, क्वेश्चन पूछिए. मैम, मेरा ये क्वेश्चन था कि मैम ने ये जो 6 पार्ट्स बताए हैं, इसमें जो उन्होंने पराविद्या बताई, ये इसका 7th पार्ट है कि ये कुछ अलग है पराविद्या? जो 6 हिस्से उन्होंने बताया, प्रत्यक्ष, अनुमान, आदम वगैरह, तो उसमें वो उन्होंने एक पराविद्या भी बताया, तो ये 7th पार्ट है क्या? यस यस, आई विल आस्क हर. हिमाली मैडम, कैन यू हियर अस? आवाज नहीं था मैडम. मैडम हो मैडम, यू प्लीज कीप योर वीडियो ऑफ. आवाज से प्रॉब्लम है, आवाज कैसे नहीं तो है, आवाज सुन नहीं था. एक मिनट, हमें मैडमला हेलो. मैसेज केला. हेलो हाँ मैडम, आपको मेरी आवाज नहीं आ रही है? मैडम, आप वीडियो ऑफ ही रखिए और थोड़ा लाउडली बात करिए, मतलब मे बी आ जाएगी आवाज. हाँ ओके, आई विल टॉक लाउडली एंड माय वीडियो इज ऑफ. आई कैन हियर यू वेरी क्लियरली. आई डोंट नो इफ यू कैन हियर मी. ओके यस, नाउ इट्स फाइन मैम, नाउ इट्स फाइन. परफेक्ट. यस डॉक्टर अतुल. सुशील हाँ सर, सॉरी. सुशील सर, आर यू देयर? यस मैम, यस मैम. हाँ पूछिए, अभी पूछिए. मैम, मेरा ये क्वेश्चन था, ये जो आपने इसके 6 पार्ट्स बताए हैं, प्रत्यक्ष, अनुमान, आदम, इसमें जो आपने पराविद्या बताया, इसका 7वां पार्ट है क्या? अवैध अद्वैत के अनुसार 7th पार्ट है कि 6 के बाद कुछ अलग है ये पराविद्या? देखो, सृष्टि का जगत, बाह्य जगत का, पूरी सृष्टि की नॉलेज हमें दो तरीके से मिल सकती है. एक है अपराविद्या और एक है पराविद्या. जो कुछ सुनाई नहीं दे रहा मैं. यस यस, अगेन देयर इज वॉइस ब्रेक. बोला आवाज नहीं था मैडम. मैडम हेलो हेलो हाँ यस हेलो, कैन यू हियर मी? यस नाउ इट इज ओके. हाँ तो जो ओके, तो पराविद्या सृष्टि जगत का जो नॉलेज है वो हमें दो तरीके से मिलेगा. एक तो है पराविद्या और दूसरी है अपराविद्या. जो अप है वो हमें 5 ज्ञानेंद्रिय अन्न से मिलेगा, और जो पराविद्या है वो इंद्रिय और मन से परे, इंट्यूटिव नॉलेज जो बोलते हैं, या आत्मा अनुभूति जो नॉलेज जो बोलती हैं, जो इंद्रियों से ऊपर उठ के जो हमें नॉलेज मिलती है वो पराविद्या में जाती है. मैम, मेरा एक सवाल था. तो जो हमें आत्म साक्षात्कार की जो अनुभूति है वो मेरी खुद की पराविद्या, विद्या लेकिन जो इंद्रियों से हमें बाह्य जगत और आंतरिक जगत के योग सूत्र में बहुत अच्छे से वो नॉलेज के बारे में बताया है कि योगियों को पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर के बारे में पता है. योगियों को अगर ये रूम में बैठे हैं तो दूसरे रूम के बारे में जानकारी है. अभी दूसरे रूम में क्या हो रहा है उसके बारे में अगर जानकारी है तो वो इंद्रियों से तो नहीं आ रही है. हाँ, या तो कोई दूसरे सिटी में जानकारी है. कई बार हम ऐसे मतलब जो योगी होते हैं उनसे मुलाकात होती है जो कि बताते हैं कि वहां पे कुछ हो रहा है. तो वो जानकारी उनको कैसे मिलती है? तो वो इंद्रियों से परे है. दैट इंट्यूटिव नॉलेज इज नोन एज पराविद्या, वेर एज द नॉलेज ऑर्गन्स एंड द माइंड. दर्शील जी, क्लैरिटी आ रही है?
Have you been able to hear me? Yes, Hello? Madam. Yes, clearly. Sushil ji, was that clear? मैं एक काम करती हूँ, मैं अपने फोन से ज्वाइन होती हूँ, शायद वो वाईफाई में कनेक्शन में शायद वो डाउन हुआ, उनसे ज्वाइन करो, इट विल बी बेटर, द साउंड एंड एवरीथिंग विल बी बेटर, जस्ट गिव मी अ मिनट, आई विल जस्ट ज्वाइन विद द वाईफाई, द फोन विल बी सेम. Okay. Can you hear me now? Can you hear me now? Yes, madam. Yes, ma'am. Hello. Okay, fine. Yeah. Arvind sir, आपको कुछ पूछना है? मैम, मेरा एक सवाल था, आपने अंतरंग साधना में जो चीजें बताई. हेलो मैम, आवाज आ रही मेरी? हो सर, तुमचा आवाज आम्हाला येतो आहे, पण मॅडम कडे मे बी प्रॉब्लेम असेल. मॅडम नाही, मॅडम कडे नाही चाललं. हिमाली मॅडम, युअर व्हॉइस इज ब्रेकिंग. अटकतोय मॅडमचा आवाज. जस्ट अ मिनिट, मी त्यांना मेसेज करते. Oh God, I don't know what is the problem. I'm really sorry, I don't know what is the problem. Madam, intermittently break ho raha hai. Can you hear me? Yes, madam, beech mein aawaz aa rahi hai. Okay, we will try. आप question अगर type कर देना तो मैं पढ़ के आपको बता सकती हूँ. Question type कर लीजिए. मैडम आपको मेरी आवाज आ रही है? हाँ, मुझे एकदम. हेलो हेलो हाँ यस मैम, I can hear you. I don't know, somehow participants के voice थोड़े से low हो रहे हैं. अरविंद सर, आप पूछ के देखिए question. हाँ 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 मैम. मैम मेरी आवाज आ रही है आपको? हिमाली मैम. हाँ आ रही है, थोड़ी low है आप. हाँ ठीक. मैम आपने जो अंतरंग साधना में जो चीजें बताई है loudly पूछिएगा. जी. उस सभी चीजों का ह्यूमन बॉडी पे क्या इफेक्ट होता है? सभी चीजों का? हाँ, अंतरंग साधना में जो आपने चीजें बताई है, यानी साधना का अभ्यास, साधना की पढ़ाई करने के बाद उसमें जो भी क्लियरिफाई आपने किया, जो भी चीजें, उसका ह्यूमन बॉडी पे ऑल और उसका क्या इफेक्ट होता है? बहुत सुंदर सवाल है अरविंद जी. जैसे जैसे हम ये सारा बेस, कैन यू हियर मी? हाँ मैम, हाँ आवाज आ रही है. ग्रेट, स्टॉप मी बिकॉज़ ये बीच में अगर ब्रेक होगा तो सुनने में मतलब वो क्लैरिटी नहीं आएगी और मतलब इट विल नॉट बी फन आल्सो टू हियर. ओके, नाउ जैसे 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 साधना करते जाते हैं, चाहे वो बहिरंग साधना हो चाहे वो अंतरंग साधना हो, बहिरंग साधना जब तक नहीं होती, यानी कि वो साधन चतुष्टय जब तक वो उसमें कुछ हद तक एस्टैब्लिश नहीं हो पाते हैं, तब तक अंतरंग साधना पॉसिबल नहीं है. तो फाउंडेशन इज ऑलवेज द बहिरंग साधना. अब बहिरंग साधना में जब हम करते हैं तो योग में ये सारा कुछ फाउंडेशन हमेशा योग का आएगा. अगर सांख्य फिलोसॉफी को अच्छे से नहीं समझे तो वेदांत को समझ ऑलमोस्ट नामुमकिन है.
तो तीन गुणों के बारे में बात की है, सत्व, रजस और तमस. आर यू फेमिलियर विद दिस टर्म्स और नो? अरविंद जी, आप इस टर्म्स से फेमिलियर है, सत्व, रजस और तमस? हाँ, तो ये ह्यूमन बॉडी भी इन तीन गुणों से ही बना है, सारी सृष्टि भी इन तीन गुणों से बनी है. हाँ, तो जैसे नॉर्मल लेवल पे, जैसे मैं और आप, पहले वो सत्व ज्यादा नहीं होता, रजस और तमस ज्यादा होता है, यानी कि इंद्रियां बाहर घड़ी घड़ी जाती रहती है. जैसे जैसे साधना होती है वो राजसिक तत्व कम होता जाता है, तामसिक तत्व कम होता जाता है, एंड यू गेट एस्टैब्लिश्ड इन सात्विक तत्व. आर यू विथ मी? या. अब सात्विक तत्व में जब आते हैं तो आयुर्वेद को भी लीजिए आप, तो अंदर बॉडीली चेंजेस आते हैं. जैसे कोई एक इंसान अगर रूम में एंटर होता है तो हमें ऐसे लगता है कि इनसे बात करनी है, इनके साथ बैठना है. और कोई एक अगर इंसान आता है तो हमें लगता है कि भाई यहाँ से निकलो, ये अपनी जगह नहीं है. तो ये जो वाइब्रेशंस हैं वो भी पूरे चेंज होते जाते हैं जैसे जैसे आपकी साधना बढ़ती जाती है. इसीलिए अगर रमण महर्षि की हम बात करें तो बोलते हैं कि रमण महर्षि जब बैठते थे तो उनके प्रांगण में एक वो रैबिट का बच्चा और बाघ दोनों अगर साथ में बैठे हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि उनका जो इंटरनल एनवायरनमेंट है वो इतना सात्विक हो चुका था कि वो ऑरा जो वाइब्रेशंस है वो पूरी फील्ड में फैलते थे. तो जैसे जैसे हम साधना करते जाते हैं तो अपने आप को भी पता चलता है, आपकी फैमिली में भी वो पता चलेगा कि जो जो छोटी छोटी बातों पे हम डिस्टर्ब हो जाते थे वो फैमिली भी कहे कि अरे आप डिस्टर्ब नहीं हुए, मुझे तो बहुत मतलब सरप्राइजिंग है कि आप तो यहाँ पे बहुत गुस्सा करते थे लेकिन आज गुस्सा नहीं हुए. तो वो राजसिक गुस्सा होना यानी क्या कि रजस तत्व बहुत ऊपर है, और तो और जो जो गलत चीजों में मन जाता है, डलनेस, लेथार्जी वगैरह है, वो तमस तत्व बहुत ऊपर है. हाँ, तो वो करेंगे सात्विक तत्व ऊपर आता जाएगा, और जैसे जैसे वो सात्विक तत्व बढ़ेगा आपकी मतलब वो बहिरंग साधना है वो अच्छी हो रही है. आप अब अंतरंग सैटिस्फाई हो गए हैं तो पूरे बॉडी में चेंजेस आएंगे. यानी जब हम योग की बात करते हैं तो जैसे आसन प्राणायाम वगैरह हम करते हैं, तो आसन प्राणायाम का आजकल जो साउंड कट रही है बोला तो मैडम कडे पानी वगैरह का साउंड कट रहा है. कैन यू हियर मी? कैसे करें मैडम? आई डोंट नो, आई एम लॉग्ड इन फ्रॉम द फोन आल्सो बट देयर इज सीम्स टू बी सम इंटरनेट इश्यू. इट्स ओके मैम, नो इश्यूज, नो प्रॉब्लम मैम. ओके, तो जैसे जैसे हम योग शास्त्र के बारे में बात करें तो क्यों, ये फाउंडेशन है वेदांत फिलोसफी, ऐसे ही हम नहीं जा सकते. वेदांत फिलोसफी का फाउंडेशन भी योग ही है, क्योंकि जब तक मन की वृत्तियों को हम शांत नहीं करेंगे श्रवण. यस, आई एम रियली सॉरी फॉर दिस इंटरनेट ब्रेक.
but I'm not able to do much. It's okay, ma'am, but entire session was good and was very informative. So अभी टेक्निकल चीजों में तो हम अभी कुछ वी आर हेल्पलेस. सो डोंट वरी मैम, बाकी तो चीजें आपने अच्छे से रेसिप्रोकेट की है पार्टिसिपेंट्स के साथ. आई होप आई एम ऑडिबल. यस यू आर ऑडिबल एंड आई होप अरविंद जी बहुत शॉर्ट में मैं आपको कुछ तो आइडिया दे पाई. तो ये जो योग सूत्र है उसमें मतलब अष्टांग योग के कुछ ही सूत्र है दूसरे अध्याय में, उसके अलावा योग शास्त्र बहुत बड़ा है. तो कुछ क्या बात कर रहा है, इतना बड़ा योग शास्त्र है तो क्या बात कर रहा है. तो ये जो मेडिटेशन वगैरह है, जो समाधि की अवस्थाएं हैं, और जो समा और बहुत सुंदर एक बात मैं ऐड करना चाहूंगी, क्योंकि ये थोड़ा सा आपको मतलब खोल देगा उस मतलब डायरेक्शन में जाने के लिए. जो तीसरा अध्याय है जो कि सारी ही अपना सिद्धियों के बारे में बात करता है, विभूति पाद है, विभूति यानी सिद्धि, तो सिद्धियों के बारे में बात करता है. तो जैसे जैसे आप अंतरंग बाहिरंग साधना करेंगे और अंतरंग साधना की तरफ जाएंगे, ये सारी सिद्धियां मिलती जाएंगी आपको. तो बॉडी के हर एक सेल में वो चेंज आने वाला है. एवरी सेल इज गोइंग टू वाइब्रेट डिफरेंटली. आपकी जो ऑरा अभी है, सिंपल है कि आपकी जो ऑरा वाइब्रेट, मेडिटेशन सेशन, एक अच्छा मेडिटेशन सेशन है उसके पहले आप वाइब्रेशन को मेजर कीजिए. आजकल तो वो क्रिलियन मतलब से आप मेजर कर सकते हैं, और एक सेशन में ही आधे घंटे के बाद अगर आप अपनी वाइब्रेशन देखेंगे तो बहुत फर्क आएगा. तो सालों की अगर साधना करते हैं तो ये जो अपना ये लिवर बिगड़ गया, ये हार्ट में मतलब प्रॉब्लम आ गया, ये बीपी का प्रॉब्लम, ये वो तो सब बाय द वे है. वो तो आएगा ही आएगा. बॉडी विल रिपेयर इटसेल्फ, क्योंकि वाइब्रेशन भी आपकी फ्रीक्वेंसी बहुत हाई लेवल पे चली गई है. लो लेवल की फ्रीक्वेंसी जो है वो हाई लेवल पे जब जाती है तो बॉडी प्रॉब्लम्स होते ही नहीं है. और उसी के कारण ये जो सिद्ध लोग होते हैं उनको जरूरत नहीं पड़ती है, वो खाने की जरूरत नहीं पड़ती है. आज के जमाने में भी ऐसे लोगों से बात होती है हमारी, जो बोलते हैं कि मैं पानी पे ही जी रहा हूं, या मैं सूर्य की किरणों से जो ऊर्जा मिलती है उसी से मैं जी रहा हूं, खाने पीने की मुझे जरूरत ही नहीं है. तो वो ये साधना से, जैसे प्रत्याहार यानी कि एक ये नहीं है कि सिर्फ आंखों को बाहर जाना, मुंह को भी कंट्रोल करना. खाना जो हम चार बार खाते हैं वो हमें ऐसा लगता है कि जरूरत ही नहीं है, भूख ही नहीं है, सामने कुछ भी रख दो मुझे भूख ही नहीं है, क्योंकि अंदर से इतना सेटिस्फाइड है, वो सात्विक तत्व इतना बढ़ गया है कि मन वो खाने की तरफ जाता ही नहीं है. तो बॉडी में तो 100% वो चेंजेस आने वाले हैं, 100% चेंजेस आने वाले. और एक अवस्था ऐसी आएगी कि वो विभूति बाद की जो हम बात करते हैं, वो सिद्धियां तो आएंगी लेकिन वो सिद्धियों से परे जाके कुछ और ऐसा मिलेगा, कुछ और ऐसी आंतरिक अनुभूति होगी कि वो शरीर भी पीछे रह जाएगा. यू नो मेनी अ टाइम्स वो, जैसे रमण महर्षि की बात करें तो बोलते थे कि वो शरीर से परे हैं. तो वैसे मतलब शरीर की कुछ अनुभूति नहीं है, लेकिन समाज में रह रहे तो वो थोड़ा बहुत कुछ करना पड़ता है, वो उसके हिसाब से कपड़े भी पहने, उस हिसाब से थोड़ा बहुत खाया भी, लेकिन वो शरीर से ऊपर है. तो ये अंतरंग बाहिरंग साधना और अंतरंग साधना में आप बहुत चेंजेस फील कर पाएंगे. और एक मेडिटेशन सेशन भी अगर अच्छा हुआ तो आपके पूरे वाइब्रेशन चेंज हो जाते हैं. तो ये तो सालों की तपस्या है. और अगर मैं थोड़ा और आगे जाके बोलूं तो ये सालों की तपस्या नहीं है, ये जन्मों की तपस्या है. क्योंकि ज्ञानेश्वर जो है वो अपना 21 साल में जो करके गए, आदि शंकराचार्य जो है वो 32 साल में करके गए. तो ये पिछले जन्म का उनका होगा ही, वरना हम तो 70 साल तक जीते हैं लेकिन हम तो उसके नजदीक भी नहीं पहुंच पाते हैं. तो ये जन्मों की साधना होती है, ये सालों की साधना नहीं है. लेकिन एक बात है कि अगर इस जीवन में हम इन सारी बातों के नजदीक भी आए हैं तो हमारे जो संस्कार है वो पिछले जन्म के संस्कार तो है ही, वो खुल रहे हैं. अब हमारा इतना ही है कि जो खुले हैं संस्कार उनको और ऊर्जा दे हम सत्संग से, अच्छी किताबों को सुन के, और हमेशा अच्छे मतलब सात्विक वातावरण में अगर हम रहते हैं,
अपनी साधना करते, कुछ नहीं करते ना, तो खाली ओंकार भी अगर हम कर ले तो वो आंतरिक जो जो संस्कार जो जगे हैं उनको और ऊर्जा देंगे और सभी महानुभव जो हो वो होते हैं वो बोलते हैं कि यही जीवन में मोक्ष पाना है, उसके लिए अगला जीवन नहीं लेना है, क्योंकि अगले जीवन में क्या पता, मतलब और कुछ में मन अगर फिसल गया तो फिर वापस जन्म जन्मांतर के मतलब चक्कर फेरे लग जाएंगे। तो अगर इसमें हमको थोड़ा भी ज्ञान हुआ है तो उसको इतनी ऊर्जा देनी है कि यही जीवन में हम मोक्ष तक पहुंच पाए। सो आई होप अरविंद जी थोड़ा बहुत मैं आपके क्वेश्चन को आंसर कर पाई हूँ। एकदम मैम, थैंक्स। या बाद में जैसा जैसा समय गया वैसा इंटरेस्टिंग होते गया, पहले 10 मिनट तो दिमाग उड़ ही रहा था जैसे जैसा सेशन शुरू हुआ तब तो थोड़ा समझ में आ गया। ये टॉपिक थोड़ा टफ है और मेरे को मतलब जैसे प्रीति मैम ने बोला था योग सूत्र हो गए हैं, तो अगर नहीं तो मुझे योग सूत्र ही लेने थे, क्योंकि अगर फर्स्ट टाइमर है तो उनको योग सूत्र पहले समझ में आते हैं, बाद में ही वेदांत तक जाते हैं, लेकिन मुझे पता नहीं था किस डेप्थ में योग सूत्र किए हैं, नहीं तो फिर मैं योग सूत्र का ही पूरा मतलब जैसे सांख्य और योग दर्शन लेती तो ये फिर नेक्स्ट टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग हो जाता था। लेकिन फिर भी मेरे ख्याल से काफी सारा खुला होना चाहिए, मतलब थोड़ा मतलब आइडिया तो वेदांत फिलॉसफी के बारे में थोड़ा बहुत आया होगा। आई होप प्रीति मैम इट वॉज दिसिंग इंटरेस्टिंग सेशन फॉर एवरी वन। यस मैडम, यस डेफिनेटली। चलिए कभी और मतलब योग सूत्र को और डेप्थ में जानेंगे। और बहुत सिंपल है ये फिलॉसफी, को हाईफाई नहीं है, एक ये बात है कि तरीका बराबर से समझ में आना चाहिए, बहुत सिंपल है और नाइन्थ और टेंथ के बच्चे इतना अच्छी तरह से करते हैं, तो हम तो अडल्ट से हमने तो काफी मतलब इनके बारे में सुना होगा तो मतलब हो जाता है। बट यस सॉरी फॉर लिटिल बिट ऑफ दिस इंटरनेट डिस्टर्बेंस एंड ऑल दैट। But I am okay if anybody has any questions. I don't know if there is another session after this. Otherwise, I can give another 10 minutes or something if anybody has any questions. किसी को और कुछ पूछना है? If there is any question, please ask. If no question, then we'll end our session here. Okay. So once again, thank you so much, Miss Himali Madam, for your wonderful session. My pleasure being with the students and I hope ये जो session है उसको एक अपना studies के level पे ना लेते हुए एक ये message है जो कि आगे की life को हम कैसे ले जा सकते हैं, वैसे करके अगर आप ये session को ले तो और मजा आएगा। Studies तो होती रहती है बाय द वे है, जैसे कहीं पे जा मतलब हम या बॉम्बे से अगर पूना जा रहे हैं तो बीच में वो ढाबे वगैरह आते हैं, वो तो बाय द वे है, वो तो आने ही है, लेकिन मतलब जो मेन गोल है पूना पहुंचना उसको ध्यान में रखते हुए वैसे ये स्टडीज वगैरह तो होते रहेगा, मतलब क्योंकि ये जन्मों जन्मांतर का है, लेकिन इसमें से जो थोड़ा बहुत गोल समझ में अगर आ रहा है तो उसको पकड़ के हम सारा कुछ करेंगे ना तो जो स्टडीज स्टडीज नहीं रहेंगे वो एक एक फन हो जाएगा। आई होप वी टेक इट दैट वे। या सो विद दैट मैम इफ एनीबडी हैज एनी क्वेश्चंस लेटर ऑन आल्सो रिलेटेड टू एनीथिंग इन सांख्य योग षड दर्शन वगैरह में तो वो ईमेल एड्रेस आप अगर शेयर करना चाहे तो आप कर सकते हैं, दे कैन ऑलवेज ईमेल मी। एंड आई जस्ट वांट टू ऐड दैट दिस इज द बुक दैट आई हैव रिटन फॉर द स्टूडेंट्स ऑफ 9th एंड 10th षड दर्शन 9th के बारे में है, तो बहुत सिंपलीफाई कोशिश की है क्योंकि 9th और 10th के ICSE के स्टूडेंट्स इनको पढ़ते हैं, तो Amazon पे अवेलेबल है अगर अगर कभी भी कुछ जरूरत पड़ी तो। सो विद दैट आई थैंक यू ऑल फॉर योर टाइम एंड पेशेंट हियरिंग। आई नो स्टार्टिंग में थोड़ा टफ हो रहा था लेकिन आई होप वी हैड अ गुड इंटरेक्शन। यस थैंक यू, थैंक यू वंस अगेन मैम, थैंक यू सो मच मैडम। बड़ा शास्त्र है मैडम, दर्शन शास्त्र नाम स्कूल्स ऑफ मैम मैं आपको भेज दूंगी, आप स्कूल्स ऑफ इंडियन फिलोसफी सिंप्लीफाइड है। ओके यस मैडम, स्कूल्स ऑफ इंडियन फिलोसफी सिंप्लीफाइड। यस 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 मैम, बड़ा शास्त्र है दर्शन शास्त्र, बहुत बड़ा शास्त्र है। हाँ जी दर्शन शास्त्र बहुत ही डीप शास्त्र है, बहुत बड़ा है और उसको उसको एक 12
एक डेढ़ घंटे के समय में समझना मुश्किल है, लेकिन एज अ स्टूडेंट ये डेढ़ घंटे ही मिलते हैं हमें, तो आइडिया आता है कि आगे क्या क्या नहीं आता। अगर एज अ स्टूडेंट हम इतना भी समझ पाए कि क्या क्या हमें नहीं पता, अगर उतना भी हम समझ पाए तो वो सेशन अपना सक्सेसफुल हो गया। जैसे वी शुड टेक इट दैट वे, बिकॉज बहुत बड़ा है, मतलब इट इज इम्पॉसिबल फॉर एनी वन टू डू इट इन शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम। और एज अ स्टूडेंट ऑल्सो, अगर आपको ये इतने जो नाम वगैरह जो मैंने लिया, अगर एग्जाम के लेवल पे आपको क्वेश्चन आए तो आपको साधन चतुष्टय के बारे में पूछेंगे, अंतरंग साधना के बारे में पूछेंगे, बहिरंग साधना के बारे में पूछेंगे, इसलिए ये टॉपिक्स को कवर करना इंपॉर्टेंट है एज अ स्टूडेंट, क्योंकि इनको अगर कवर नहीं करेंगे तो आपको मतलब एग्जाम पे आप खाली रहेंगे। इसीलिए थोड़े एग्जाम्पल्स डे टू डे में कम करके भी ये टॉपिक्स मैं चाहती थी कि मैं कवर करूं, ताकि एग्जाम लेवल पे भी आप एकदम से ब्लैंक ना हो। सो दैट वाज द वे द लेक्चर वाज प्लान्ड। यस मैडम, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने डीप में समझाने की कोशिश की है हमें, बहुत बहुत धन्यवाद जी। थैंक यू सो मच। Thank you. Patient hearing के लिए, thank you so much. Thank you once again, ma'am. Thank you so much. Thank you all of you. Yes. Thank you, ma'am. Thank you. Now you please proceed for your lunch break. We will meet at 1:30. All right. Yeah. Thank you. सती मैडम एक रिक्वेस्ट होती मैडम आम्हाला। हाँ बोला सर। मॅडम एक रिक्वेस्ट अशी होती की आम्हाला फक्त सगळ्या पार्टिसिपंटला मॅडम तुम्ही फक्त आम्हाला 10 मिनिटं द्या मॅडम, आम्हाला फक्त थोडस काहीतरी बोलायचं आहे, कारण की शेवटच्या दिवशी जो फेलिसिटेशनचा कार्यक्रम करायचा आहे ना त्याविषयी बोलायचं होतं मॅडम आम्हाला। बरं ठीक आहे, आता सुरू ठेवू मीटिंग। आज तो मॅडम आता सगळं प्रिपेअर नाही मॅडम, आपण आता जो नेक्स्ट सेशन जो संपल त्यावेळेस ठेवू मॅडम आपण, चालेल मॅडम? चालेल चालेल, म्हणजे संध्याकाळ 3:30 जे सेशन संपेल त्यानंतर म्हणत आहे का? हो चालेल मॅडम। हो राहुल रोड सरांना पण याची माहिती आहे मॅडम, थोडे आम्ही सगळ्यांनी थोडस ब्रीफ केलेलं आहे, आम्ही सगळ्या पार्टिसिपंटला सांगू शकतो काहीतरी म्हणून। ओके मॅडम ठीक आहे ओके ओके, आता मी मीटिंग एंड करते, 1:30 आपण भेटू, नंतर तुम्ही लास्ट मध्ये काय डिस्कशन असेल तर ते कराल। ओके थँक्यू मॅडम। ओके ओके थँक्यू। प्रीती मॅम कॅन आय लीव? येस मॅम, येस येस, थँक्यू मॅडम। येस ऑल राईट, थँक्यू एव्हरीवन, थँक्यू मॅम। थँक्यू मॅडम।